हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल कोलकाता ब्लॉगर वंदना में। और कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आप लोगों के लिए एक फिर से चैलेंजिंग वीडियो लेकर के आई हूँ। वैसे तो मुझे चैलेंजिंग वीडियो करने का मन नहीं होता है, बट कुछ फ्रेंड है जो कि काफी ज्यादा रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि प्लीज एक बार आप हिचुप चैलेंज यानी हिचकी वाली चैलेंजिंग वीडियो कीजिए। तो उसकी वीडियो तो मैं एक बार पहले से भी कर चुकी हूँ। एक बार ऑलरेडी मैं वो वाली वीडियो की थी, बट उसमें क्या की थी मैं कि खाने टाइम बीच बीच से क्रॉप कर दी थी। मुझे लगा था बहुत ज़्यादा लॉन्ग वीडियो हो जाएगा, इसलिए मैं बीच से क्रॉप कर दी थी, तो इसलिए काट दी थी वीडियो को। तो वो लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे कि प्लीज़ आप पूरे वीडियो को दिखाइए और प्लीज़ एक बार और आप हिचकी वाली चैलेंज वीडियो कीजिए। तो 2-3 ऐसे फ्रेंड है जो कि काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट कर रहे हैं, उसके बार बार मुझे कमेंट्स आ रहे हैं कि प्लीज़ आप कीजिए एक बार और हिचुप चैलेंज। तो उन्हीं के रिक्वेस्ट पे आज मैं फिर से हिचुप चैलेंजिंग वीडियो लेकर के आ गई हूँ। तो आप लोग इसमें पूरे बने रहिएगा फ्रेंड्स, वीडियो के पूरे इन तक। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है और रिक्वेस्टेड भी है, तो आप लोग इसे पूरे एंजॉय कीजिएगा। पसंद आएगी तो लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब और पास में लगी बेल आइकन को जरूर से प्रेस कीजिए ताकि मेरे किसी भी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो मैं आज क्या चीज से करने वाली हूँ हिचुप चैलेंजिंग वीडियो, आप लोग जानने के लिए उत्सुक हो रहे होंगे, तो 1 मिनट वेट कीजिएगा, मैं अभी लेकर के आ रही हूँ। रिक्वेस्ट है कि आप स्पाइसी फूड के साथ में चैलेंजिंग वीडियो कीजिए हिचुप चैलेंज। तो उसके लिए मैं आज बनाई हूँ, उस दिन मैं मैगी नूडल्स की थी और आज मैं पास्ता बनाई हूँ। तो आप देख सकते हैं ये भी बहुत स्पाइसी है। तो आज मैं इसी के साथ में आपके साथ में चैलेंजिंग वीडियो करने वाली हूँ पास्ता के साथ में। तो इसकी रेसिपी मैं नहीं दी हूँ, इसे कैसे बनाई हुई है मैं नहीं दिखाई हूँ, इसके लिए सॉरी, बट ये भी स्पाइसी है, आप खुद देख सकते हो इसे। तो जिन्हें जिन्हें खानी है आ जाइए। और यहाँ पे एक मिर्च भी है, इसमें मैं ज़्यादा हरी मिर्च दी हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हो हरी मिर्च, बट उसकी कलर थोड़ी चेंज हो गई है। तो अभी मैं यही खाने वाली हूँ फ्रेंड्स। तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा पूरे इन तक, वीडियो को पूरे इंजॉय कीजिएगा। और अब मैं इसे खाना स्टार्ट करती हूँ, तो देखती हूँ मुझे हिचकी आती है या नहीं, इसके लिए आप लोगों को बने रहना होगा वीडियो में पूरे इन तक। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं इसे खाना। तो इसे अब मैं खा लेती हूँ। देखिए कितना खा पाती हूँ, एक प्लेट पूरे भर करके है। टेस्टी तो बहुत है बट तीखा है थोड़ा सा।
आखिर लास्ट तक हिचकी आ गई, बट अब मैं नहीं खा पाऊंगी, बहुत ज्यादा तीखा है। पानी पी ले रही हूँ अभी। बहुत ज्यादा तीखा भी था और इतना खाने के बाद मुझे आज बहुत ज्यादा खाना पड़ा है, तब जाके हिचकी आई। इतना बच गया फ्रेंड्स, सॉरी मैं इसे नहीं खा पाऊंगी अब, और मुझे नहीं है तीखा खाने का हिम्मत और नहीं कर रहा है, तो और अब मैं नहीं खा सकती हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो मेक श्योर लाइक कर दीजिएगा। बहुत तीखा था, आप लोग भी कभी इस तरीके से खा कर के ट्राई कीजिएगा। इतना टफ चैलेंजिंग वीडियो हमें देते रहते हैं आप लोग, तो आप लोग भी ट्राई जरूर से कीजिएगा ऐसी तीखा खा करके कि आप लोग का कैसा हाल होता है। तो वीडियो को जिन लोगों ने पूरे लास्ट तक एंजॉय किया है उन्हें थैंक यू, और लास्ट में तक क्या हुआ है आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा फ्रेंड्स। तो फिर बाय बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट अच्छे से वीडियोज के साथ।